الأمين المتين الحميم الكريم الرؤوف الرحيم وعلى سيدنا ومولانا محمد المهدي المعهود مامور من الله مبجله كلام الله داعي إلى الله معصوم عن الخطا خليفة الله والودود أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صدق الله العظيم صدق رسوله الكريم صدق المهدي المعهود عليه السلام والتسليم قابل احترام شکر اعزام وہ بزرگان قوم وہ نوجوان دوستوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروردگار عالم جس نے لفظ کن سے اس کائنات کی تخلیق فرمائی وہ واحد ہے اس کا کوئی شریک نہیں سارے حمد ثنا اسی رب الجلال اسی پروردگار اسی خدا تعالیٰ اسی بادشاہ کائنات اسی شہنشاہ کائنات اسی خلاق کائنات کے لیے صدوار ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو دل عطا کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچنے کا ذریعہ عشق ہے جیسا کہ مہدی معود علیہ السلام کے فرمان سے پتا چلتا ہے کہ خدا تک پہنچنے کے لیے عشق ہونا ضروری ہے عشق کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے دل عطا کیا دل کے ذریعے بندہ کسی سے عشق کرتا ہے کسی سے محبت کرتا ہے چونکہ عنوان علم ہے ضرورت علم عنوان رکھا گیا ہے اور علم اسی لیے حاصل کیا جاتا ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ تک پہنچے اسی لیے علم پر جانے سے پہلے عشق بتانا چاہتا ہوں کہ عشق کیا ہے حضرت یوسف علیہ السلام جو بڑے خوبصورت اور بڑے جمیل تھے تو آپ کی خوبصورتی کا چرچا حدیث میں ملتا ہے قرآن میں ملتا ہے تاریخ ہسٹری میں ملتا ہے بہرحال متفق ہے کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام بڑے ہی خوبصورت تھے تو بی بی زلیخا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ سے محبت کرتے تھے تو جب آپ ان سے محبت کرنے لگے تو مصر کی جو بڑے بڑے عورتیں تھے جو پیسے والے بڑے اسٹیٹس کے جو عورتیں تھے تو انہوں نے کہا کہ بی بی زلیخا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا عالم ہو گیا ہے کہ اپنے غلام سے کیونکہ انہوں نے خریدا تھا آپ کو اپنے غلام ہی سے محبت میں پڑ گئے اپنے غلام ہی سے محبت میں پڑ گئے یہ ان کو کیا ہو گیا تو بی بی زلیخا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ بزرگ کے پاس جاتے ہیں قوت القلوب کتاب کا نام ہے قوت القلوب سے اس روایت کو پیش کر رہا ہوں بزرگ کے پاس جب پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں کہ حضرت کہ میں میری جو وجہ ہے حضرت یوسف علیہ السلام سے جو میں محبت کرتی ہوں اور لوگ عورتیں لوگ جو ہے مصر کے لوگ مجھ پر طعنے مارتے ہیں کہ میں ایک اپنے ہی غلام سے عشق کر بیٹھی ہوں میں کیا کروں تو اس بزرگ اس ولی نے فرمایا اللہ کے ولی نے فرمایا کہ اے بی بی زلیخا جو تم نے دیکھا ہے وہ انہیں بھی دکھا دے تو تمہاری پرابلم حل ہو جائے گی تو جیسا کہ قرآن شاہد ہے حدیث شاہد ہے کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سے بی بی زلیخا نے درخواست کی کہ اے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام میں مصر کی عورتوں کو بلانے والی ہوں اور آپ سے درخواست کی جاتی ہے کہ اپنے چہرے پر نقاب باندھنا اور جب میں کہوں تو بس وہاں سے چل دینا تو یوسف علیہ الصلوۃ والسلام راضی ہو گئے اور جب بی بی زلیخا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے سب عورتوں کو بلایا قرآن شاہد ہے سب ہر کوئی جانتا ہے واقعہ بڑا
वाकया मशहूर है, तो बीबी ज़ुलैखा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने जब तमाम औरतों को बुलाकर बिठाया और सबके हाथ में एक एक फल दिए और एक एक छुरी दी और कहा कि जब मैं कहूँगी इसे काटना शुरू कर देना। और जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को इरशाद हुआ कि आइए यूसुफ अलैहिस्सलाम, जब मिस्र की औरतों ने देखा तो अपने उंगलियों को काट लिया। बहरहाल जब रिवायत आगे बढ़ते बढ़ते आपने देखा कि ये एक इंसान से मोहब्बत थी जो बीबी ज़ुलैखा ने की थी, वो एक इंसान से मोहब्बत की थी। अब मैं आपको खुदा से मोहब्बत क्या होती है वो आप मैं बताना चाहता हूँ। इंसान इंसान से मोहब्बत करता है, लेकिन आप लोग जानते होंगे कई बुजुर्गों जो ऐसे गुजरे हैं कि लोग उनको देखकर नौजुबिल्ला दीवाना कहते थे ये तो पागल है, ये तो दीवाना है, ये सिर्फ अल्लाह अल्लाह करता रहता है, ना पैसे ना कुछ ना क्या, बस अल्लाह की धुन में है, क्या कोई ये भी कोई जिंदगी है। तो औलिया अल्लाह को दीवाना कहा गया, लेकिन इनको क्या पता कि उनके दिल में अल्लाह की मोहब्बत कैसी थी। अब देखो अल्लाह की मोहब्बत क्या होती है। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम और उन दोनों का निकाह हुआ और यूसुफ अलैहिस्सलाम तो जानते थे कि बीबी ज़ुलैखा किस तरह मुझसे मोहब्बत करते हैं। जब दोनों अंदर गए तो बीबी ज़ुलैखा इबादत में बैठे हैं। फरमाया यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बीबी पहले आप तो मेरे इश्क में दीवाने थे, अब मैं आपके सामने हूँ, अब आप मुझे देखते ही नहीं है, ये वजह क्या है बता दीजिए। बीबी ज़ुलैखा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाया कि हजरत पहले मैंने आपसे मोहब्बत की थी, वो मोहब्बत में मैं दीवानी हो गई थी, आपके इश्क में, आपके जमाल में, आपकी खूबसूरती में, आपके ह्यूमर में, आपके दिल की सोच से, अब बहरहाल हर चीजों से मैं मोहब्बत करती थी। फिर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या कहा कि अब तो मैं आपके सामने हूँ, अब मुझे क्यों नहीं देखते। तो बीबी ज़ुलैखा ने इरशाद फरमाया, अरे हजरत पहले मैंने आपको देखा था, अल्लाह को देखा। तो बीबी ज़ुलैखा ने भी जब अल्लाह को देखा तो यूसुफ अलैहिस्सलाम की मोहब्बत जो थी वो कम हो गई और अल्लाह की मोहब्बत ज्यादा हो गई। तो बहुत बात की बनी इसराइल से पहले की बात की, अब जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी मोहब्बत हमें सिखाते हैं तो वो बात तो छोड़ो, अब यहाँ पे रसूल की उम्मतियों का क्या हाल होगा। अब उम्मतियों का तो ये हाल है ही है, आम उम्मतियों का, उम्मत के औलिया अल्लाह की क्या मोहब्बत होगी। उम्मत के औलिया अल्लाह की मोहब्बत तो थी ही थी। अब सोचो उस हस्ती के सहाबा के क्या आलम होगा, उस हस्ती के सहाबा का क्या आलम होगा जिसे हम महदी माऊद के नाम से जानते हैं। इसीलिए महदी माऊद ने फरमाया, अरे खुदा तक पहुंचने के लिए इश्क जरूरी है, इश्क होना चाहिए। सवाल हुआ इश्क कैसा लाए, इश्क कैसा लाए, फरमाया हर वक्त खुदा की याद में रहो, हर वक्त खड़े चलते हुए बैठे हुए लेटे हुए हर वक्त खुदा ही खुदा रहो, खुद ब खुद अल्लाह तुम्हारे दिल में उसकी मोहब्बत डाल देगा। खुद ब खुद अल्लाह दिल में तुम्हारी मोहब्बत, अल्लाह अपनी मोहब्बत दिल में डाल देगा। तो ये मोहब्बत का इश्क का आलम होता है, जो बंदा खुदा तबारक व तआला से मोहब्बत करता है, खुदा से जो इश्क करता है वो खुदा तक पहुंचने का तरीका ढूंढता है, खुदा तक पहुंचने का तरीका ढूंढता है। तरीका क्या है खुदा तक पहुंचने का, तरीका क्या है, एक वाक्य से इसकी वजाहत करता हूँ। हजरत शहाबुद्दीन शहाबुल हक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दायरे में चलते हैं। अरब से दो मौलवी आए, सुनते आए एक मुर्शिद की तलाश में निकले, दो अरबी मुर्शिद की तलाश में निकले और सुना शहाबुद्दीन शहाबुल हक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में बहुत तारीफें सुनी, तो हजरत के दायरे को आए आकर रहा
मदीने पहुंचे हुए कामिल मुर्शिद है सुना, लेकिन दो महीने ध्यान किया, एक भी करामत देखने को नहीं मिली, एक भी करामत देखने को नहीं मिली। इसीलिए हम वापस जा रहे हैं बंदगी में। शहाबुद्दीन शाहबुलक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, लोग कहते हैं कि इल्म हासिल नहीं करना चाहिए, इल्म हासिल नहीं करना चाहिए। अब मैं नुक्ता बताना चाहता हूँ। शहाबुद्दीन शाहबुलक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पूछा, भाई ये तो बताते जाओ, ठीक है तुम लोगों ने करामत नहीं देखी, दो महीने रहे हैं, 1800 फुकरा हमारे दायरे में थे, हमारे दायरे में है, 1800 की क्या बात करते हो, यहाँ कितने लोग हैं, 100 से ज्यादा लोग नहीं होंगे, 1800 किसे कहा जाता है, 1800 किसे कहा जाता है। फरमाया ठीक है जा रहे हो, ये तो बताते जाओ क्या कभी बंदे से या बंदे के दायरे के 1800 फुकरा से करामत तो नहीं देखी होगी? क्या कभी ये देखा है कि 1800 फुकरा से या बंदे से 1800 में से एक भी फुकरा से क्या शरीयत के मोहम्मदिया के खिलाफ एक भी अमल देखने को मिला? तो फरमाया वो देखने को नहीं मिला। फिर फरमाया अरे इससे बड़ी करामत और क्या होनी चाहिए? इससे बड़ी करामत मैं नहीं देखा हूँ। तर के दुनिया करते हैं और दायरे के फुहराओं में शुमार हो जाते हैं। मैं पूछता हूँ कि शरीयत पर अमल कब हो सकता है? शरीयत पर अमल कब हो सकता है? अरे तुमको शरीयत मालूम तो हो जाए, उसके बाद तुम अमल तो करो, उसके बाद तुम नजात पा सकते हो। अगर तुम शरीयत हासिल ही नहीं करना चाहते और कहते हो कि नहीं इल्म हासिल नहीं करना चाहिए, तो फिर शरीयत किसके लिए है? मैं ये मौत का आना किसके लिए है? खुदा तक पहुंचने का तरीका कैसा है? अरे कहते हैं कि मेहदी मौत अलैहिस्सलाम ने इल्म हासिल करने से मना फरमाया है। इल्म हासिल करने से चंद मुकामात पर रिवायतें मिलती है, चाहे वो इंसाफनामा हो, कोई भी किताब हो, बहुत सारी रिवायतें मिलती है जहाँ पर मेहदी मौत अलैहिस्सलाम ने इल्म हासिल करने से मना फरमाया है। लेकिन भाइयों समझने की जरूरत है, समझने की जरूरत है। अब मैं उन लोगों से पूछता हूँ जो ये कहते हैं कि मेहदी मौत अलैहिस्सलाम ने इल्म हासिल करने से मना फरमाया है और कहा जितनी स्याही देखोगे उतना दिल काला हो जाएगा, मैं पूछता हूँ ये रिवायत तुमने कहाँ देखी है? ये रिवायत तुमने कहाँ देखी? तुमने ये रिवायत क्यों देखी? अगर इल्म हासिल नहीं करना हो तो ये रिवायत तुम्हें कहाँ से मालूम थी? अरे तुम किताब खोलकर वही किताब पढ़ते हो, वही फरामीन पढ़ते हो, अरे हम भी वही फरामीन पढ़ते हैं, तो इल्म हासिल नहीं करना कहाँ से साबित हो गया? हम भी वही रिवायत पढ़ते हैं, आप भी वही रिवायत पढ़ते हो, हम भी कुरान। अगर कहा जाए कि जितनी सियाही देखोगे उतना दिल काला हो जाएगा, कुरान में कितनी आयतें हैं? 6,667। इतनी मोटी कुरान में कितनी सियाही है? अगर उतनी सियाही आप देखते हो तो दिल काला क्यों नहीं होगा? कुरान में भी सियाही, अगर आप कुरान खोल के पढ़ोगे तो सियाही आपको दिखेगी, क्यों दिल काला नहीं होगा? भाई उससे मुराद कुछ और है। इल्म हासिल करना मुतलकन इल्म हासिल करना नहीं है, इसके ऊपर थोड़ी सी रोशनी डालना के लिए आगे बढ़ेंगे। एक बंदा वो होता है जो दुनिया हासिल करने के लिए इल्म हासिल करता है, चाहे वो इंजीनियर हो, या डॉक्टर हो, या कोई और हो, दुनिया के लिए इल्म हासिल करता है। माँ बाप उसके लिए पूरे पैसे लगा देते हैं और आखिरकार वो इंजीनियर डॉक्टर बन भी जाता है। एक दूसरा बंदा होता है जो अल्लाह तबारक व तआला के लिए इल्म हासिल करता है, इल्म कुरान हो या इल्म हदीस हो या इल्म फिकह हो, बहरहाल शरीयत का इल्म हासिल करता है, तो वो बंदा दुनिया के लिए इल्म हासिल करता है, ये बंदा अल्लाह के लिए इल्म हासिल करता है। और हमारे लोगों का एक बड़ा
अजीब मामला है कि जो बंदा दुनिया के लिए इल्म हासिल करता है, इंजीनियर डॉक्टर बनता है, उसे बड़ी रेस्पेक्ट दी जाती है, बड़ी रेस्पेक्ट दी जाती है। जो बंदा अल्लाह के लिए इल्म हासिल करता है, कुरान हदीस फिका का इल्म हासिल करता है, उसे नीचे गिरा दिया जाता है, उसे नीचे गिरा दिया जाता है। बड़े अफसोस की बात है। अरे तुम अगर ऐसा करते हो तो करो, लेकिन खुदा ऐसा नहीं करता, खुदा ऐसा नहीं करता। अल्लाह ने सूरह ज़ुमर में आयत नंबर 9 में इरशाद क्या फरमाया, कुल हल यस्तवी लज़ीना यालमून वल्लज़ीना ला यालमून। अल्लाह ने फरमाया, ऐ हबीब उनसे कह दो कि जो इल्म हासिल करते हैं, अल्लाह का इल्म हासिल करते हैं, कुरान और शरीयत का इल्म हासिल करते हैं, और जो वो इल्म हासिल नहीं करते, दोनों बराबर नहीं हो सकते। दोनों बराबर हरगिज दोनों बराबर नहीं हो सकते। अगर आप एक को दर्जा देते हो, दूसरे को छोड़ देते हो, लेकिन अल्लाह ऐसा नहीं करता। अल्लाह तो उसे ही दर्जा देता है जो अल्लाह के लिए इल्म हासिल करते हैं, खुदा के लिए, खुदा की तड़प में, खुदा के दीदार के लिए वो लोग इल्म हासिल करते हैं। ये तो हुआ कुरान का हुक्म। चलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में चलते हैं और देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म की कैसी फजीलत बयान की है। सुनने इब्ने माजा और नसाई, सुनने नसाई की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, एक आबिद पर, आबिद कौन होता है, जो जाकिर होता है, जो इबादत गुजार होता है, उसे आबिद मुत्तकी परहेजगार को आबिद कहा जाता है। रसूलुल्लाह ने फरमाया, एक आलिम को ऐसी फजीलत हासिल है, एक आलिम को एक आबिद पर ऐसी फजीलत हासिल है जैसा कि चौदहवीं रात के चांद को बाकी तमाम सितारों पर हासिल है। चौदहवीं रात तो क्या होता है, चांद इतना जबरदस्त तरीके से चमकता है कि उस दिन बिजली करंट की जरूरत नहीं पड़ती, करंट की जरूरत नहीं पड़ती। अंधेरे में भी आप चल सकते हैं, बिना करंट के भी आपको तमाम चीज साफ साफ दिखाई देती है। वैसे ही नौजवाना ने चंचल गुरा से खिताब है कि मैं पूछता हूँ, चौदहवीं रात की चांद की जो तासीर है, जो फजीलत बयान की गई है, चंचल गुड़े में कौन ऐसा नौजवान है जो चौथी रात का चांद बनना चाहता है। अरे भाई, हमारे चंचल गुड़े के नौजवानों पर एक ऐसा अंधेरा डाला जा रहा है, काफिरों का गलबा ऐसा हो गया है, मुनाफिकों का गलबा ऐसा हो गया है कि हमारे नौजवान अंधेरे में भटक रहे हैं, अंधेरे में गलत रास्ते को इख्तियार कर रहे हैं, गलत राह को सही राह समझ रहे हैं। आज उठने की जरूरत है, अपने ईमान को उठाने की जरूरत है, अपने जमीर को झिझोड़ो और देखो कि हमारे नौजवानों का क्या आलम हो गया है। क्यों हम लोग खामोश बैठे हैं। हालात का वाकया है, चाहे वो चंचलगुड़े में हो या मुशीराबाद में हो, हर जगह पहले हदीस का फितना बढ़ता जा रहा है, पहले हदीस का फितना ज्यादा हो गया है। लेकिन हमारे नौजवान क्या करते हैं, अगर कोई सवाल करने आता है तो सवाल सुनते हैं और 8 दिन घूमते हैं, कभी यहाँ गए, कभी उनके पास गए, कभी इनके पास गए, कभी यहाँ गए, कभी वहाँ गए, 8 दिन के बाद आकर कुछ एक अजीब सा उसको जवाब दे देते हो, वो फिर एक नया सवाल उस जवाब में पैदा करता है। देखते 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 उसका दिमाग ऐसा फिर जाता है कि वो मैदवियत को छोड़कर गैर मजहब को इख्तियार कर बैठता है। इसीलिए हजरत नेमतुल्लाह साहब ने एक बहुत ही ज़बरदस्त तरीका सोचा है कि क्यों ना हमारी मस्जिद में दरसे हदीस किया जाए, हदीस का दर्स नौजवानों को दिया जाए, नौजवानों में हदीस की आगाही बढ़े। पर हमारे नौजवानों का यह आलम है कि अगर कि
उसने किताब से नुमाया थे वो भी उसे नहीं माना। हदीस देखकर परेशान हो जाता है और उस हदीस को सही समझता है। रफायदेन की जो हदीस आई है सही बुखारी में, अगर आपके सामने पेश कर दी जाए आप देखते हैं और कहते हैं अरे हकीकत में बुखारी में रफायदेन कर रही थी हदीस में। रफायदेन को मान लिया और तुरंत रफायदेन करना शुरू कर दिया। अरे ये तो देखो कि दूसरी किताबों में भी कई सारी 52 हदीसें आई हैं, रफायदेन नहीं करने की 52 हदीसें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत करता है वो हमें नहीं मालूम। इसीलिए हमारे नौजवान आज अंधेरे के रास्ते को इख्तियार कर बैठते हैं कि ये मुख्तसर सा जलसा इसीलिए रखा गया है क्योंकि लोगों में आगाही बढ़ जाए कि हदीस आखिर कहते किसे है। मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम की हदीसें कहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिवायत की है, किस किस मुहावरात पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम की हदीसें बयान की है। आज याद रखिए कि मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम ने इल्म हासिल करने से मना नहीं किया है। जैसा कि एक रिवायत आई है शाह इंजाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु किताब पढ़ रहे थे, हदीस की किताब पढ़ रहे थे तो मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या पढ़ रहे हो, तो फरमाया कि हदीस की किताब पढ़ रहा हूँ। तो मेहदी ने फरमाया किताब लेकर फरमाया जिक्र में बैठो। चंद अरसा गुजरने के बाद मेहदी माऊद ने बुलाकर पूछा कि मियां निज़ाम वो जो किताब आप पढ़ रहे थे वो कहाँ है। तो मियां निज़ाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया मेरा जी वो किताब तो मैं कहीं रखकर भूल गया हूँ। तो फरमाया जाओ ढूंढ कर लाओ, किताब को ढूंढ कर लाओ। शाह निज़ाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु गए ढूंढ कर लाया और मेहदी माऊद के पास दिया। तो मेहदी माऊद ने अपने हाथ से लेकर फरमाया कि अब तुम किताब पढ़ो क्योंकि इससे भी तुम खुदा ताला तक पहुँच सकते हो। ये किताब भी पढ़ना तुम्हें खुदा तक ले जाता है। तो यकीनन एक वक्त था जब मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम ने इल्म हासिल करने से रोका था, लेकिन उसकी वजह यह थी कि दिल नूरे ईमान से रोशन हो जाए। और जब दिल नूरे ईमान से रोशन होता है उसके बाद अगर आप कोई किताब पढ़ते हैं, खुदा की कसम रिवायतों से साबित है किताब लिखने वाला मुसन्निफ खुद आपके सामने आ जाता है, उसकी रूह आपके साथ होती है, उसके रूह के मुशाहदे के साथ आप किताब पढ़ सकते हो। और इसकी बुनियादी वजह यह है मेहदी माऊद के किताब पढ़ने से रोकने की बुनियादी वजह यह है कि सहाबा थे, सहाबा के साथ कौन सी स्थिति साहब, सहाबा के सामने अल्लाह का खलीफा मासूम बिन खता मुबय्यन कलामुल्लाह मामूर मिनल्लाह मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम की ज़ात सहाबा के सामने थी। अरे जब ज़ात सहाबा के सामने है तो किताब खोल कर कौन पढ़ता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कोई हदीस पढ़ेगा तो रसूलुल्लाह फरमाते हैं अरे बंदा खुद बैठा है क्या पढ़ते हो, पूछो जो पूछना है। तो मेहदी माऊद सामने है क्या किताब खोलकर पढ़ते हो, जो पूछना है उससे पूछो, मेरा हर जवाब सही होता है क्योंकि मैं मासूम नहीं खता हो, मैं अल्लाह का खलीफा हूँ, मैं जो भी कहूँगा वही के जरिए कहूँगा, जिब्राइल तो नहीं थे मेरे अल्लाह की तरफ से वही होती थी, तो जो भी मैं कहता हूँ वही के जरिए कहता हूँ, किताब खोलकर क्या पढ़ने की जरूरत है। इसीलिए सहाबा ने कभी तफसीरें उठाकर नहीं पढ़ी थी, कभी किताबें हदीस की नहीं पढ़ी, कभी फिका की किताबें नहीं पढ़ी थी। अरे भाई सवाल यह पैदा होता है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह हो या इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह हो या इमाम मालिक हो या इमाम अहमद बिन हम्बल हो, चारों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इमाम अबू हनीफा की पैदाइश 80 हिजरी, फिर उनके बाद इमाम अहमद बिन हम्बल, फिर इमाम शाफई का वक्त, फिर इमाम मालिक का वक्त, चारों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के 250 साल के अंदर सिर्फ
200 साल गुजरा था तो इख्तलाफात हो गए। इमाम शाफई ने कहा रफ़ा दैन करना चाहिए, इमाम अहमद बिन हम्बल ने कहा रफ़ा दैन करना चाहिए, नमाज मुस्तहब है। इमाम अबू हनीफा ने कहा नहीं करना चाहिए। एक ने कहा वितर सुन्नत है, मौकदा है। इमाम अबू हनीफा ने कहा वितर वाजिब है। एक ने कहा फ़र्ज है। इमाम सफर ने कहा वितर की नमाज फ़र्ज है। अब रसूलुल्लाह की मिसाल के 250 साल के अंदर इतने इख्तलाफात आ गए थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जाने के 900 साल के बाद कितने इख्तलाफात नहीं हो जाते। इसीलिए अगर मैं किताब खोलकर पढ़ूं, इमाम फरमाए रफ़ा दैन नहीं करो, इमाम शाफी फरमाए रफ़ा दैन करो, अब मैं किसकी सुनूं?